दोस्तों, आज इस वीडियो में बताने वाला हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये मेरे पास जुपिटर आई हुई है और मैंने इसका जो है ये किक साइड का खुला हुआ है कलर शू वगैरह। और इसमें क्या होता था, जब ये गाड़ी चलती थी तो ये इधर से पीछे से आवाज़ आती थी। तो जिस मैकेनिक को दिखाया था उसने जो है इसके गियर बॉक्स के सब जो है बेरिंग को चेंज किया है, फिर भी वो आवाज़ नहीं जा रही थी। तो उसमें प्रॉब्लम क्या थी, ये देखिए दोस्तों, मैंने इसको खोला है और इसकी जो पुली है, ये देखिए, इसके जो है ये बुश वगैरह सब निकल के इसके जो पिन वगैरह होती है इसमें, तो इसके जो है सब टूट गए हैं। ये देखिए किस तरह से इसके जो है जिसमें बुश लगते हैं, ये देखिए। तो इसमें क्या है, ये इसके होल बड़े हो गए और ये टूट के जो है बाहर आ गए। तो इसमें क्या था कि जब ये चलती थी इसमें जो है बेड चलती थी और क्लच से, तो इसमें इस तरह से, ये देखिए इस तरह से ये हिलती थी, तो इस वजह से ये आवाज़ कर रही थी। और दूसरा ये है कि जो है इसके जो है क्लच शू वगैरह सही से खुल नहीं रहे थे, तो ये जो है जाम है, तो इसको खोल के इसको साफ़ करके और तब ग्रीसिंग लगाएंगे। तो उसमें क्या है, ये इस तरह से खुलता है, ये देखिए दोस्तों, इस तरह से खुलता है। तो इसको जो है जब लगाए तो पूरा फ्री होना चाहिए, और इसको भी साफ़ करके और इसमें पॉलिश पेपर मार के इसको तब लगाएंगे, और इसको भी साफ़ करके और इसमें ग्रीसिंग वगैरह करके और इसको पूरा खोल के तो इसमें लगाएंगे। तो फिर इसमें जो है इसमें नई पुली हम लेके आया हूँ और इसमें दिखाता हूँ। और देखिए दोस्तों, इसके जो है बुश वगैरह, ये देखिए, ये बेरिंग वाले बुश ये ख़राब हो गए, ये देखिए पूरे एकदम ख़राब हो गए, ये देखिए पूरा। तो इसका जो है ये पुली तो पूरा ख़राब हो गया है। तो जब भी पीछे से आवाज़ आती है तो इसमें जो है एक बार जो है इसका पुली खुलवा के और बेरिंग चेंज करने से पहले जो है इसका पुली खुलवाए, और इसमें जो है अगर ये बुश वगैरह जाम होते हैं तो इसमें ऑयल वगैरह डाल के और इसमें ग्रीसिंग लगा के तब इसको फिटिंग कराएं। नहीं तो देखिए दोस्तों, इस तरह से पुली ख़राब हो जाती है पूरी। तो जो है इस तरह से ये इसमें प्रॉब्लम आती है। तो जब भी आप पीछे से आवाज़ आए, ये पीछे जब चक्का चलता है पीछे का ये भी, तो इसमें जब आवाज़ आती है खटर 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 या कट कट की आवाज़ आती है, तब ये इसमें पुली में होता है, या तो फिर बेरिंग की जो है घड़ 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 आवाज़ आती है। तो उसमें क्या है, पहले सबसे पहले पुली वगैरह को चेक करें। और ये देखिए इसमें जो है पूरा जो है एकदम कचरा बैठा हुआ है और इसमें बहुत वाइब्रेशन हो रहा था, ये देखिए। और जब भी इसमें जो है ये रोलर लगाए तो पूरा जो है इसको साफ़ करके पेट्रोल से क्लीन करके और इसमें जो है ग्रीस लगा के और तब लगाए, तो इसमें जो है ये प्रॉब्लम जो है वाइब्रेशन की वो बहुत ही नॉर्मल हो जाती है। और क्योंकि इसमें जो है इस तरह से ही लगाएंगे तो क्या है, रोलर कटते हैं और उसमें जो है वाइब्रेशन की प्रॉब्लम आती है। तो इसमें ग्रीसिंग लगाएंगे तो दोस्तों स्मूथ हो जाता है। इसमें जो है इसमें ग्रीसिंग लगा के और इसको फिटिंग करेंगे तब ये इसमें जो है स्मूथ आ जाती है, तो जो है गाड़ी चलाने में थोड़ा मज़ा आता है। ठीक है दोस्तों, तो इसमें इस तरह की ये प्रॉब्लम आती है। तो मैं अभी इसमें पुली दिखाता हूँ जो मैं लेकर आया हूँ। अब देखिए दोस्तों, इसमें जो है ये नया पुली है। ठीक है दोस्तों, अभी देखिए ये ना तो ऊपर होएगा और ना नीचे होएगा, ये सिर्फ जो है इस तरह से रहेगा। और इसमें जो है बुश वगैरह है इसमें आते हैं फिटिंग के साथ पूरे, और इसके बुश वगैरह भी मिलते हैं, लेकिन दोस्तों इसमें बुश वगैरह डाल के भी कुछ फ़ायदा नहीं है। अभी देखिए इसके अंदर के जो बेरिंग वाले बुश है, ये देखिए ये एकदम फिक्स है, अभी इसमें जो है ये आवाज़ नहीं करेंगे। तो इसमें जब भी प्रॉब्लम आती है तो इसको पुली को जो है ये बुश की वजह से भी ये प्रॉब्लम हो जाती है, क्योंकि अनबैलेंस होकर जब ये चलती है तब ये प्रॉब्लम आती है। ठीक है दोस्तों, तो इसमें ग्रीसिंग वगैरह लगवा के और इसमें तब इसको फिटिंग कराएं। ठीक है दोस्तों, तो इसमें इस तरह की प्रॉब्लम ये सॉल्व हो जाती है, ये आवाज़ आने की प्रॉब्लम जो है नहीं आती है। अभी मैं इसका जो है वेरिएटर दिखाता हूँ। अब देखिए दोस्तों, इसमें जो है वेरिएटर का प्रॉब्लम ये रहता है, कभी भी अगर इसमें आवाज़ आता है या ज़्यादा वाइब्रेशन होता है तो देखिए ये साइड से कट जाते हैं। ये अगर साइड से कट जाते हैं तो इसको जो है चेंज कर दें, क्योंकि ये अभी चलेगा नहीं और इसमें जितने भी रोलर डालोगे ख़राब हो जाएंगे और इसकी वजह से बेल्ट भी ख़राब होता है।
बेल्ट भी जो है बार बार ख़राब हो जाता है और टूट जाता है चलते चलते। तो इसका जो है ये वेरिएटर चेंज कर दें इस कंडीशन में। ये देखिए ये साइड में कटा हुआ है और ये भी कटा हुआ है। अभी इसमें से जो वेरिएटर निकला है वो सही है। इसको साफ़ करके और एक ग्रीसिंग लगा के इसको जो है इसमें लगा देंगे। अब इसमें क्या रोलर भी ये इस कंडीशन में ये ठीक है। अगर ये कट जाता है तो इसको भी चेंज कर दें। ठीक है दोस्तों। तो ये वेरिएटर जो आता है ये ओरिजिनल में ये 350 तक आता है और ये 200-300 रुपये तक जाते हैं। ठीक है दोस्तों। और ये जो पुली है ये अगर कंपनी में अगर लेते हैं तो ये 2000 तक जाती है। और सादा लेते हैं कंपनी से दूसरा हट के लेते हैं जो कंपनी का नहीं आता है, जैसे TVS का है, TVS में अगर जाएगा तो ये 1900 या 2000 रुपये तक जाता है और ये वैसे 1000 रुपये तक जाती है। ठीक है दोस्तों। तो इसमें ये रहता है। और बेल्ट में जब प्रॉब्लम आती है तो वो उसका भी आवाज़ आता है। तो ये सब चीज़ चेक करने की होती है। ये देखिए ये इस तरह से देखेंगे तो ये देखिए ये कटी हुई है, ये बीच में चलते चलते टूट जाएगी। तो इसमें क्या है, इसको चेंज कर देंगे तो अच्छा रहेगा कस्टमर के लिए भी और आपके लिए भी। क्योंकि कस्टमर ये देखिए अगर वो बीच रास्ते में चलते चलते अगर ये बंद पड़ जाता है और ये बेल्ट टूट जाता है तो जो है आपको जो है बहुत सुननी पड़ती है। और दूसरा ये है कस्टमर को बहुत दिक्कत होती है और आपको भी। ये देखिए ये कंडीशन में जो है ये बेल्ट को भी चेंज कर दें। तो इस तरह का ये जो है इसमें देखना पड़ता है सब इस तरह से। तो इस तरह से अगर देख के आप काम करोगे तो इसमें क्या है ये प्रॉब्लम पूरी सॉल्व हो जाएगी और ये दिक्कत नहीं आएगी, आपको भी दिक्कत नहीं आएगी काम करने में और जो है कस्टमर को। सिर्फ कस्टमर को बता दें, अब उसकी इच्छा रहती है कि चेंज करे या ना करे। ये देखिए अब इसमें से जो आवाज़ आ रही थी तो इस तरह में जो है इसको चेंज कर देंगे। एक ये बेल्ट चेंज करेंगे और ये पुली और ये इसका वेरिएटर वगैरह और ये रोलर सही है, इसको साफ़ करके और ग्रीसिंग करके तब लगाएंगे। और इसका जो है हम साउंड सुनाएंगे उसके बाद फिटिंग होने के बाद। अब देखिए दोस्तों हमने इसको जो है सबको जो है साफ़ करके और इसमें इसके वेरिएटर में ग्रीसिंग वगैरह लगा के इसके रोलर को ये देखिए इसमें जो है ये लगा दिया है। अब इसके ऊपर से जो है इसका ये कवर लगा देंगे। ये देखिए ये बुश वगैरह से साफ़ करके और इसको ये हमने क्लीन करके और लगा दिया है। अब देखिए कलर शू के इसमें आते हैं। अब देखिए ये इस तरह से ये फ्री आना चाहिए। ये देखिए ये इस तरह से फ्री आना चाहिए। ये देखिए दोस्तों जब ये घूमता है तो ये इस तरह से ये इसको ये इस तरह से घूमता है। इसका ये क्लच कटोरे को पकड़ता है। ये देखिए ये जब इसके अंदर आएगा ये इस तरह से तो उसको ये इस तरह से खुलता है। जब हम रेस्ट करते हैं तो ये इस तरह से खुलता है, जिसकी वजह से ये क्लच कटोरे को पकड़ता है और फिर ये जो है हमारा व्हील पीछे का ये तब घूमता है। तो इसमें क्या है तब ये पिकअप लेता है। तो इसलिए जो है जब इसको ये क्लच शू लगाते हैं तो ये पूरा फ्री आना चाहिए इस तरह से। अगर ये जाम आता है तो इसको साफ़ करके तब लगाएं। अगर ये जाम आएगा तो आपको पिकअप नहीं मिलेगा। ठीक है दोस्तों। और गाड़ी जो है एकदम जो है जाम करके चलेगा, ऐसा पिकअप नहीं मिलेगा, एकदम फ्री नहीं मिलेगा उसको। और एक जो है उसमें स्मूथनेस नहीं आएगी। जिस तरह से स्मूथ आती है ये पिकअप में तो उस तरह से ये नहीं मिलेगी। तो इस तरह से ये जो है आना चाहिए। अब इसमें क्या है हम इसमें स्प्रिंग लगा देंगे और इसको फिटिंग करके लगा देंगे। अब देखिए ये क्लच कटोरा भी हमने साफ़ करके और इसमें जो है पॉलिश पेपर मार दिया है। उसके बाद जो है ये हमारा पिकअप में अच्छा आएगा और ये इसको क्लच शू को जो है पकड़ के जब अच्छे से पिकअप देगा। अब देखिए इसके जो है क्लच शू को भी हमने साफ़ करके पेट्रोल से साफ़ करके और इसको जो है ऊपर से पॉलिश पेपर मारा है हल्का हल्का। ये देखिए और इसके जो है ये देखिए ये क्लच शू के प्लेट को भी हमने साफ़ करके और इसमें हल्का सा ग्रीस लगा के ये देखिए इसमें हल्का सा ग्रीस लगा के और जब हमने इसको लगाया अब देखिए कितना इजी बैठ रहा है। पहले क्या है इसमें कचरा इतना बैठा हुआ था कि ये ऐसा स्मूथ से जो है इसको घूम भी नहीं रहा था। तो क्या है इस तरह से ये अभी ये प्रॉपर से एकदम काम करेगा जिस तरह से काम होना चाहिए। ठीक है। तो इसमें जो है कस्टमर को भी बहुत अच्छा सा मिलेगा रिस्पांस और आपको भी। और इसमें जो है इसका जो पिकअप है उसमें जो है बहुत
बहुत जो है इंक्रीज़ मिलेगा, कि मतलब जो है गाड़ी चलाने में अलग ही मज़ा आता है। और इस अब देखिए हमने इसको भी इसके जो है पूरे इसके इधर साइड के पूरा एकदम साफ़ करके इसकी जगह कलर शू के और वेरिएटर की जगह को एकदम पूरे से साफ़ कर लिया है। ये देखिए पूरे से इस तरह से साफ़ कर ले पेट्रोल से, और तब इसको लगाएं। उसमें क्या है, अगर इसको डस्टिंग लगा रहता है, कचरा लगा रहता है कार्बन, तो उसमें क्या है, उसमें फिर से जो है पार्ट में कलर शू में वेरिएटर में इसमें जो है दोबारा चला जाता है, फिर से वो प्रॉब्लम होती है। तो इस तरह से पूरा एकदम क्लीन करके साफ़ करके तब लगाएं। अभी हम इसको जो है फिटिंग करेंगे और इसका जो है आपको साउंड सुनाएंगे। और देखिए दोस्तों, ये हमारा जो है फुल फिटिंग हो चुका है। अब देखिए अभी मैं इसको घुमाता हूँ, ये देखिए अभी कितना स्मूथ आवाज़ आ रहा है। पहले घड़ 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 आवाज़ आ रहा था। और इसके देखिए बेरिंग वगैरह सब ओके है, अभी इसमें कुछ भी प्रॉब्लम नहीं। कभी कभी क्या होता है, जब ये आवाज़ आता है इसमें किक लगाने के बाद, तो ये देखिए इसमें बुश होता है, ये इसमें ये बुश ख़राब हो जाता है। ठीक है दोस्तों, तो इसको भी जो है चेक करें। अगर ये ख़राब हो जाता है या इसको कट जाता है देखिए, तो इसको जो है चेंज हो जाता है, ये मिलता है। ठीक है दोस्तों, इसमें ये 10-20 रुपये का ये बुश आता है और ये चेंज हो जाता है। अब देखिए अभी मैं ये इसको स्टार्ट करता हूँ और आपको दिखाता हूँ। अब देखिए इसका साउंड सुनिए आप, तो मेरे इसका साउंड अभी देख सकते हैं। अभी इसका बेरिंग वगैरह देखिए, कुछ आवाज़ नहीं मार रहा। इसका बेरिंग वगैरह का जो है जब आवाज़ मारता है तो घड़ घड़ आवाज़ आता है, तो वो इधर से आवाज़ मारता है। वो जो इधर से आवाज़ मारेगा जब पहिया घुमाओगे, तो कभी भी अगर ऐसा प्रॉब्लम हो तो कलर शू खोल के उसका पुली निकाल के और तब इसको घुमा के चेक कराएं, तो बेरिंग का आवाज़ रहेगा, तो ये गियर बॉक्स आवाज़ आएगा। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह की आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। So please subscribe.